हेलो दोस्तों, क्या आप भी चाहते हैं अपना फोन का स्पीकर को तेज करने के लिए? तो आप इस वीडियो में बने रहें। आपको सबसे पहले एक ऐप का जरूरत पड़ेगा, जो आप प्ले स्टोर से इस ऐप को डाउनलोड कर लीजिएगा। डाउनलोड करने के बाद अभी से ओपन पर यहाँ पर क्लिक करना है। देख सकते हैं यहाँ ओपन पर क्लिक करना है। ओपन पर क्लिक करने के बाद ये देख सकते हैं ये ओपन हो रहा है। आप लोग तो मेरे वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए। कुछ ऐड आएगा, ऐड को आप स्किप कर दीजिएगा। स्किप करने के बाद आप देख सकते हैं बिल्कुल आपको इस तरह से प्रोसेस आएगा। तो आपको देख सकते हैं कैसे करना है, मैं इसे बता रहा हूँ। आपको यहाँ पर एक आइकन दिखाई पड़ रहा होगा, देख सकते हैं। इसे इस तरह से लाना है। आपको बता देते हैं हम कि आपको इसे पूरा 60 तक नहीं करना है, क्योंकि आपका स्पीकर फट सकता है। इसलिए आप यहाँ पर देख सकते हैं लिखा हुआ है, आप इसे पढ़ लीजिएगा। आपको कम से कम 30 तक करना है, 21 से 30 तक। हम देख सकते हैं, क्योंकि मैं रिस्क नहीं लेना चाहता हूँ, इसलिए आपको बता देता हूँ। क्योंकि आपको 21 से 30 तक करना है। इसको करने के बाद चलिए मैं यहाँ पर 20 कर लेता हूँ। 20 करने के बाद अब आपको यहाँ पर देख सकते हैं नॉर्मल भी दिखा रहा है। अब आपको कुछ नहीं करना है, आपको यहाँ पर इसे ऑन कर देना है। ऑन करने के बाद अब इसे यहाँ पर अप्लाई कर देना है। अप्लाई करने के बाद अब ये अप्लाई हो जाएगा। अगर आपको इस ऐप को डाउनलोड करना है तो इसको लिंक डिस्क्रिप्शन में है। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल सब्सक्राइब करिए और कमेंट करके बताइएगा आपको कैसा लगा। धन्यवाद, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में।